मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली रेसिपीज़ के लिए बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। वेलकम टू टेस्टी फूड विद मारिया। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आप लोगों के लिए बड़े मज़ेदार सी रेसिपी बनाने जा रही हूँ। बेकरी स्टाइल चिकन बन्स बना रही हूँ जो कि बहुत ही मज़ेदार से बनते हैं। घर में बड़े और बच्चे सभी इसको खाना पसंद करते हैं और ये आपको बेकरीज़ में आपको नज़र आते होंगे अक्सर। तो चलिए आइए हम इसके इंग्रेडिएंट्स नोट कर लेते हैं। इसके लिए हमें चाहिए मैदा लिया है मैंने 2 कप। इसके अलावा हमें पानी चाहिए होगा एज रिक्वायर्ड आटा गूंदने के लिए। अंडा चाहिए हमें 1 अदद। पाउडर मिल्क चाहिए 2 टेबल स्पून। बटर है हमारे पास 1 टेबल स्पून। ईस्ट है 1 टीस्पून। सॉल्ट है हमारे पास हाफ टी स्पून। शुगर 1.5 टीस्पून। इसके अलावा ओरिगेनो है हाफ टी स्पून। ये हमारे ब्रेड जो हम बनाएंगे बंस उसके अज्जा हो गए हैं। अब फिलिंग की तरफ आ जाते हैं। इसके लिए हमें 1 कप चिकन चाहिए। इसको मैंने बॉईल करके श्रेड कर लिया था। हरा धनिया है हमारे पास 2 टेबल स्पून। मेयोनीज है हाफ कप। चिली गार्लिक केचप है हमारे पास 4 टेबल स्पून। चिकन पाउडर हाफ टी स्पून। ब्लैक पेपर हाफ टी स्पून। सॉल्ट हमारे पास है हाफ टी स्पून। रेड चिली पाउडर 1/4 टी स्पून। ग्रीन चिलीज़ है हमारे पास चॉप्ड 2 अदद ली थी मैंने, उसे चॉप कर लिया था। ग्रीन चिलीज़ और रेड पेपर जो है वो ऑप्शनल है, आप लोग चाहें तो ऐड करें, ना चाहें तो इसको ना भी करें। डो बनाने के लिए एक बड़ा सा प्लेटर लिया, उसमें मैंने फ्लोर ऐड कर दिया। ईस्ट, सॉल्ट, शुगर और पाउडर मिल्क, ये सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड कर दी हैं। इसको हाथ से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लें इसको। उसके बाद हम इसके अंदर बटर ऐड करेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे हाथ से थोड़ा सा रब कर लेंगे, अच्छे से मिक्स हो जाए बटर मैदे के अंदर। अगर आप लोग बटर ऐड करना नहीं चाहते तो आप लोग 2 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर सकते हैं इसकी जगह। बटर मैंने 1 टेबल स्पून लिया है। इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से, सारा बटर मिक्स हो जाए फ्लोर के अंदर। बीच में थोड़ा सा मैंने होल्ड किया है। अंडा डालूंगी इसके अंदर। अंडा इस वक्त मैं आधा यूज़ कर रही हूँ और आधा जो है इसको फेंट लिया था अंडे को मैंने। फेंट के आधा अंडा यूज़ करेंगे और आधा अंडा मैं बाद में यूज़ करूँगी और फिर मैं आपको बाद में बताती हूँ। अब इसका हम पानी थोड़ा थोड़ा ऐड करके एक अच्छा सा सॉफ्ट डो बनाना है हमने। थोड़ा थोड़ा करके ही पानी ऐड करें। ऑरिगेनो ऐड करना भूल गई थी मैं, तो इस स्टेज पे ऐड कर रही हूँ। हाफ टी स्पून मैंने इसके अंदर डाल दी है। अब हम इसको समेट लेंगे, डो बना लेंगे। हमारा जो ये डो होगा बहुत सॉफ्ट होगा और इसको सॉफ्ट में ही हम इसको नीट करना स्टार्ट कर देंगे। इसका जो ये वाले जो बंस हैं, इसका जो डो है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। सॉफ्ट होगा तो बंस आपके बहुत अच्छे बनेंगे। अच्छा, थोड़ा सा मैं मैदा इस पे स्प्रिंकल कर रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा मेरे हाथ पे चिपक रहा था, स्टिकी हो रहा था बहुत ज़्यादा। तकरीबन 1 टेबल स्पून मैंने मैदा इसमें ऐड किया है और इसको मैं नीट कर रही हूँ क्योंकि मुझे नीट करने में प्रॉब्लम हो रही थी। और इसको बस मैं नीट कर लूँगी, तकरीबन 5 से 7 मिनट तक इसको नीट करूँगी। आप देखिए अभी भी स्टिकी हो रहा है, तो लेकिन मैदा वगैरह ऐड नहीं कर रही हूँ इसमें। इसी को मैंने नीट करा है क्योंकि हमें सॉफ्ट डो ही चाहिए, तो थोड़ा सा तो हाथों पे आपके स्टिक होगा। ये देखिए कितना सॉफ्ट है, इतना ही सॉफ्ट होना चाहिए। अब इसको मैं एक बोल में ट्रांसफ़र कर लूँगी
उससे पहले इस बोल को मैं ग्रीस करूँगी ऑयल से। थोड़ा सा ऑयल लिया है मैंने और बस इसको मैंने ग्रीस कर लिया अच्छे से, और इसके अंदर मैं रख दूँगी इस डो को, और इसको कवर कर दूँगी राइस होने के लिए। और इसकी प्रूफिंग टाइमिंग है तकरीबन 1 घंटा, क्योंकि अभी गर्मियाँ हैं जल्दी प्रूफ हो जाएगा, सर्दियाँ हैं तो तकरीबन 1.5 घंटा लगता है। 1 घंटा हो चुका है और ये हमारा जो डो था ये प्रूफ हो गया। देखिए कितना अच्छा प्रूफ हुआ है। अब मैं काउंटर के ऊपर थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर रही हूँ और इसको मैं डो को इसके ऊपर निकाल लूँगी। और इसको हम थोड़ा सा हाथ से थोड़ा सा नीट करेंगे। बस अब इसको मैं बेल लूँगी। बेलन की मदद से इसको बेल लें। इसको हम बड़ा साइज़ का कर लेंगे जितना हम कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा थिन नहीं करना है। इसको बस राउंड शेप में मैं बेल रही हूँ। थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर लें और जैसे आपको सहूलत लगे उस तरह से इसको बेल लें। ये देखिए इसको मैंने इतना बड़ा कर लिया है और इसका आप देख लीजिए कितना मोटा मैंने इसको बेला है, पराठे से थोड़ा सा ज़्यादा है। उसके बाद नाइफ़ लेंगे, हम नाइफ़ की मदद से इसको इस तरह से कट कर लेंगे, 4 हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे हम इसको। ये इजी वे है। मैं ना इसका क्रोसेंट का शेप दे रही हूँ इसको। तो जो हम स्ट्रिप निकालते हैं उसके अंदर बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, तो मुझे इजी तरीका लगता है। आप इस तरह से इसको बना सकते हैं आराम से। अब मैं इसको 3 हिस्सों में डिवाइड कर लूँगी। पहले हमने 4 हिस्से किए थे, अब उसका हर हिस्से को मैं 3 हिस्सों में डिवाइड कर लूँगी इस तरह से। अब हम इसका शेप दे लेंगे बंस का। इसको थोड़ा सा आपने बड़ा किया, उसको बस रोल कर लिया आपने। बहुत सिंपल है ये। और साइडों से थोड़ा सा दबा दें क्योंकि हमने इसको बंस की शेप देनी है। और एक पैन लिया है मैंने, डीप पैन है ये केक का मोल्ड है एक्चुअली। और इसको मैंने ग्रीस कर लिया था, इसमें हम साइड पे ही रखते जाएंगे। ये मैं 1-2 आपको और बता देती हूँ किस तरह से। बस इसको थोड़ा सा बड़ा कर लें, हाथ से स्ट्रेच कर लें और इसको इस तरह से रोल करेंगे हम। सही है। और साइडों से इस तरह से थोड़ा सा दबा देंगे। इसको बराबर बराबर इस तरह से रखते जाएं। अब इसी तरह से मैं सारे जो क्या कहते हैं हमारे पास डो बचा है सारा ये मैं इस तरह से शेप दूंगी और इसी क्या कहते हैं केक पैन के अंदर मैं इसको रख दूंगी। ये देखिए सारी मैंने रख दिए हैं और ये लास्ट वाला है, थोड़ा सा जगह है तो मैं थोड़ा सा स्पेस इसमें कर रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा राइज होंगे और इसको स्पेस मिलनी चाहिए। तो बिल्कुल हमने नहीं इसको चिपका के नहीं रखना, बराबर बराबर से हल्का सा स्पेस छोड़ना है। ये देखिए सेंटर में मैंने 4 रखे हैं और इसके अंदर स्पेस है अच्छा खासा। अब इसको हम दोबारा से इसको प्रूफ करने के लिए रख देंगे। तो मैं एक शॉपर ले रही हूँ, उसके अंदर इसको इस तरह से डाल के और थोड़ा सा ऊपर गैप दीजिएगा कि शॉपर इसके ऊपर चिपके नहीं। और इसको हम बंद कर देंगे। तकरीबन 20 मिनट के लिए इसको मैं रखूँगी इस तरह से। देखिए और 20 मिनट बाद मैं आपको दिखाऊंगी। 20 मिनट हो चुके हैं और आप ये देखिए हमारे बंस कितने अच्छे राइज हो गए हैं माशाल्लाह से। ये देखिए अब जो आधा अंडा हमने बचाया था उससे हम इसको ब्रश कर लेंगे। अच्छे से ब्रश कर लें। ओवन मैंने ऑन कर दिया 200 सेंटीग्रेड पे और इसको हम बेक करेंगे 10 से 12 मिनट में। ये बहुत अच्छे बेक हो जाते हैं। डिपेंड करता है आप लोगों के ओवन की कैसी हीट है। अगर कुछ लोगों को थोड़ा टाइम भी लग सकता है, जैसे 2 से 3 मिनट ज़्यादा भी लग सकते हैं। सबके ओवन्स अलग अलग होते हैं, उनकी हीट भी अलग अलग होती है। अच्छा, जिन लोगों के पास ओवन नहीं है वो इसको पतीले में भी बेक कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को फजीता पिज़्ज़ा बनाना बताया था, पतीले में सॉल्ट के ऊपर बेकिंग करी थी हमने, नमक के ऊपर। तो उसमें भी बहुत अच्छे ये बन जाएंगे। तो आप इस तरह ट्राई कर सकते हैं। बेक करने मैंने रख दिया था। ये तकरीबन 12 से 15 मिनट में बेक होकर आ गए हैं बहुत अच्छे। और अब इसके ऊपर मैं ऑयल लगाऊंगी। इसको गरम गरम में ही आपने ऑयल लगाना है। जैसे ही आपने ओवन से बाहर निकाला फ़ौरन इसको ऑयल लगा दें। इसको अच्छे से ग्रीस कर लें चारों तरफ से, इससे ये बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाते हैं।
और मज़ीद अच्छी सी शाइन आ जाती है ऊपर, ये सॉफ्ट भी हो जाते हैं। इसको ग्रीस करने के बाद मैं किसी कपड़े से कवर करके रख दूंगी इसको, ताकि इसकी जो स्टीम है वो बाहर ना निकले। इसको चारों तरफ से इस तरह से कवर करके मैं तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसको रख दूंगी, किचन काउंटर पे ही छोड़ दूंगी। अब हम इसकी फिलिंग पे आ जाते हैं। इसके लिए मेयोनीज लेंगे हम। एक बाउल में मैंने मेयोनीज निकाल लिया है। चिली गार्लिक सॉस ले रहे हैं, केचप, वो ऐड कर देंगे इसके अंदर। फिर ये सारे स्पाइसेस जो हैं वो इसमें ऐड कर देंगे। अच्छा व्यूअर्स, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो रेड चिली पाउडर और हरी मिर्चें ना ऐड करिएगा, ये ऑप्शनल है, मुझे पसंद है इसलिए मैंने इसमें ऐड करी है। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जो लोग स्पाइसी फूड खाते हैं तो वो लोग ज़रूर ऐड करें। बस ये सब चीज़ें ऐड करके इसको मैंने मिक्स कर लिया अच्छे से, और हरा धनिया इसमें ऐड कर दूंगी, और चिकन जो है श्रेडेड चिकन, इसको भी इसके अंदर ही ऐड कर दिया है। इसको मिक्स कर लेंगे तो ये हमारी मज़ेदार से फिलिंग रेडी है। ये देखिए इस तरह से हो जाएगी। बंस जो है हमारे ठंडे हो गए हैं, बिल्कुल से ठंडे नहीं होंगे, हल्के से वार्म होंगे, ये गर्म होंगे। तो बस आपने 10-15 मिनट के बाद इसको हटा देना है। ज़्यादा देर मत रखिएगा, सौगी हो जाएंगे बंस, क्योंकि हम इसके अंदर हीट जो होती है इसकी हम इसको सील कर देते हैं एक तरह से अंदर ही। तो नाइफ से मैं हल्का हल्का सा इसको हटा रही हूँ, आहिस्ता आहिस्ता से। बहुत सॉफ्ट बने हैं बन। थोड़ा सा हल्का हल्का सा निकाल लें साइडों से, क्योंकि वो अंडा नीचे चला जाता है तो उससे स्टिक हो जाता है ये देखिए। अब हम इसको निकाल लेंगे, इसको हम अलग कर लेंगे सारे बंस को। ये देखिए बहुत सॉफ्ट बने हैं बंस, टेक्सचर देखिए इनका। अब मैं सारे जो बंस हैं इनको निकाल के अलग रख लूँगी। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छे बंस बनते हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसे जिस तरह आपको बेकरी पे मिलते हैं। ये देखिए सारे बंस मैंने अलग करके रख दिए थे। अब एक बन लेंगे, उसको हम बीच में से काटेंगे इस तरह से, लेकिन थोड़ा सा कॉर्नर इसका रहने देंगे, देखिए इस तरह से। और इसके अंदर हम फिलिंग रख देंगे। अच्छी फिलिंग करिएगा, क्योंकि छोटे बन से बहुत ज़्यादा भी नहीं जाता है इसके अंदर फिलिंग। इस तरह से आप इसको बंद करके रख दें, और बहुत अच्छे बनते हैं, बहुत मज़े के बनते हैं। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप अपने बच्चों को लंच में भी बना के दे सकते हैं। ये बना के आप इस पर क्लिन रैप कर दीजिए, तो ये काफ़ी देर तक सॉफ्ट रहते हैं, फ्रेश रहेंगे काफ़ी देर तक। इसे आप बर्थडे पार्टीज़ में बना सकते हैं, हाई टीज़ पे भी बना सकते हैं, तो बहुत आइडियल रहते हैं ये देखिए सारे मैंने फिलिंग इस तरह से करके रख दिया था। अब थोड़ा सा हरा धनिया इसके ऊपर इस तरह से स्प्रिंकल कर रही हूँ, थोड़ा सा स्टिक कर रही हूँ। जो हमारी फिलिंग थोड़ी सी बाहर निकली हुई उसके ऊपर हल्का सा स्टिक कर दिया, तो इससे अच्छा लुक आता है, प्रेजेंटेबल लगता है ज़रा। देखिए रेडी हो गए हैं बंस सारे हमारे चिकन बंस। तो इनको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें मुझे। सो व्यूवर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक ज़रूर किया करें, कमेंट भी ज़रूर किया करें। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।